ये कबूतर ऊंचे टावर पर घोंसले में अंडों को सह रहा होता है। तभी अचानक तेज धूप से कबूतर का घोंसला आग से जलने लगता है। फिर बेचारा कबूतर घोंसले की आग बुझाने के लिए पानी की तलाश में निकल जाता है, लेकिन तेज धूप के कारण नदियां तालाब सूख चुके होते हैं। तभी कबूतर समुद्र के पास आता है और मटके में पानी भरकर बादलों के ऊपर डाल देता है। अब मौसम ठंडा हो जाता है और कबूतर के घोंसले से आग बुझ जाती है, लेकिन कबूतर ठंड से रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।